पुरानी खांसी का पक्का इलाज, परमानेंट क्योर फॉर ओल्ड कॉफ। सर्दियों में पुरानी खांसी से परेशान है तो रसोई में रखी ये दो चीजें आपका इलाज कर देंगी। दालचीनी, इसके एंटीबैक्टीरियल गुण गले के इन्फेक्शन को खत्म करते हैं। लौंग का तेल गले की सूजन कम करता है और बलगम बाहर निकालता है। नुस्खा: 1 कप पानी में दालचीनी का टुकड़ा और 2 लौंग उबालें। पानी आधा होने पर आधा चम्मच शहद मिलाएं। इसे रात को सोने से पहले गुनगुना पिएं। पहली खुराक से ही आपको सीने की जकड़न और खांसी में आराम मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपनों के साथ शेयर करें। उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें।